क्या आपके गर्दन से आती है चट चट की आवाज? तो जानिए इस आवाज का पीछे का असली राज। हमारे हड्डियों में जो जॉइंट्स होते हैं और इन जॉइंट्स के बीच में जो चिपचिपा गाढ़ा सा लिक्विड भरा रहता है जिसे सिन्यूफिल फ्लूइड बोलते हैं, इस लिक्विड का काम होता है कि हमारे हड्डियों के मूवमेंट को स्मूथ बनाए रखे और हड्डियों को आपस में टकराने से रोके। पर होता क्या है कि हम फिजिकल एक्टिविटी करते हैं या हमारी हड्डियों को खींचते हैं जिससे जॉइंट्स के बीच में जो लिक्विड है वो भी खींचेगा। इस वजह से उस लिक्विड में बबल्स बन जाते हैं। जब ये बबल्स बनते हैं और फूटते हैं तब चट चट की आवाज आती है और कुछ महान पुरुष सोचते हैं कि हड्डियों को चटकाने से आर्थराइटिस कमजोर हो सकते हैं, पर ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। बिंदास चटकाओ, मम्मी गर्दन तक गई।